व्हाट इज योर नेम? भूपेंद्र जोगी। टेल मी समथिंग अबाउट योर सेल्फ। मेरा नाम भूपेंद्र जोगी है, मुझे ट्रैवल करना बहुत पसंद है। कहाँ कहाँ गए हैं आप? बहुत जगह गया हूँ मैं। नाम बताइए। भूपेंद्र जोगी। आपकी स्कूल में फेवरेट सब्जेक्ट क्या थी? बहुत सारी थी। नाम बताइए। भूपेंद्र जोगी। नहीं नहीं, सबसे फेवरेट। सबसे फेवरेट सब्जेक्ट। बैगन। आपने कॉमर्स क्यों लिया, साइंस क्यों नहीं? भाई ने बोला था। नाम बताइए। भूपेंद्र जोगी। अरे भाई का नाम बताइए। एल्विश। तो आपने कुछ बोला नहीं। अरे एल्विश भाई के आगे कोई बोल सकता है क्या? एल्विश भाई